हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू चैनल ट्रायंगल। इस वीडियो में हम आपके लिए भारी आवाज़ें यानी हैवी साउंड्स लेकर आए हैं। इस वीडियो में इन आवाज़ों के नाम, पढ़ने का तरीका और उनको अल्फाज में इस्तेमाल यानी यूज़ करने का मेथड तरीका बताया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। भारी आवाज़ें, इनका नाम है भे, भे, फे, थे, ठे, छे, छे, ध, ढ, ख, घ, फ, फ, थ, ठ, झ, छ, ध, ढ, ख, ख। ये इनके नाम और आवाज़ें थीं। अब मैं आपको इनसे शुरू होने वाले एक एक लफ्ज़ के बारे में लिख कर दिखाऊंगी। पहला हर्फ, पहला लफ्ज़ भ से शुरू कर रहे हैं, जैसे भ, आ, लू, भालू, फ, फ, ऊ, ल, फूल, फूल, भालू, बेयर, फूल, फ्लावर, थ, था, ली, थाली, थाली कहते हैं प्लेट को, ठ, ए, ल, आ, ठेला, झ, ऊ, ल, आला, झूला, छ, छत, छत, री, छतरी, अम्ब्रेला, ध, ओ, बी, धोबी, धोबी किसे कहते हैं? धोबी कहते हैं हम ड्राई क्लीनर को, धोबी, ढ, ओ, ल, ढोल, ढोल, ख, खड़, खिड़, की, खिड़की, विंडो, विंडो, घ, घड़ी, वॉच। इन लफ्जों को एक दफा फिर दोहरा लेते हैं। भालू, फ, फूल, था, थाली, प्लेट, ठ, ठेला, झ, झूला, छ, छतरी, ध, धोबी, ढ, ढोल, ख, खिड़की, घ, घड़ी। आई होप कि आपको इस वीडियो में बताई जाने वाली भारी आवाज़ें, हैवी साउंड्स और अल्फाज को पढ़ने में आसानी होगी। Keep practice. For more informative videos, subscribe and visit our channel Triangle.